हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग? आई हो क्या लोग काफ़ी अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बोया का माइक, जो कि मैंने मंगवाया है फ्लिपकार्ट से। ये माइक बड़े बड़े यूट्यूबर क्रिएटर यूज़ करते हैं, तो इसलिए मैंने परचेज़ किया है। अगर कोई न्यू यूट्यूबर है तो वो ये परचेज़ कर सकता है। इससे आपकी वॉइस और क्लियर हो जाएगी, जो वीडियो देखता है उसको भी अच्छा लगेगा। तो आज मैं इस माइक की अनबॉक्सिंग करूँगा और आपको बताऊँगा कि कैसी है इसकी क्वालिटी और कैसी है इसकी वॉइस। अभी जो मैं बोल रहा हूँ और माइक के साथ जब मैं बोलूँगा तो आपको क्या चेंज आता है वॉइस में, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले हम इस पैकेट को कर लेते हैं ओपन। तो यहाँ हमने इसको कर लिया है ओपन। निकालते हैं माइक को बाहर। तो ये इसका आ जाएगा बिल। प्राइस मैं आपको आगे बताता हूँ। तो कुछ ये देखने को मिलेगा आपको इसका माइक, ऊपर का बॉक्स इसका बोया M1 माइक है ये। तो कर लेते हैं इस बॉक्स को ओपन। तो यहाँ हमने इसको कर लिया है ओपन। निकालते हैं बाहर। यहाँ आपको एक पाउच भी मिल जाएगा बोया का, इसको कैरी करने के लिए, क्योंकि ये काफ़ी लंबा है तो इसलिए। कुछ ऐसा देखने को मिलेगा आपको इसका माइक। तो गैस ये है माइक और ये है इसकी एसेसरी। तो ये इसकी मिल जाएगी आपको बैटरी और ये आपको मिल जाएगा इसका कनेक्टर। तो ये है इसका माइक और यहाँ दिया गया हुआ है, एक कैमरे के लिए दिया गया हुआ है और एक स्मार्टफोन के लिए दिया गया हुआ है। अगर आप कैमरे से शूट करेंगे तो आपको ऊपर करना पड़ेगा और अगर आप स्मार्टफोन से यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये नीचे करके शूट करना पड़ेगा। तो ये इसकी बैटरी आ जाएगी। तो यहाँ आप अपनी बैटरी डाल सकते हैं जो इसमें दी गई हुई है। अगर आप कैमरे से शूट कर रहे हैं तो तभी आपको ये बैटरी की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप स्मार्टफोन से यूज़ कर रहे हैं तो फिर आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसकी। तो आपको मैं एक बार इसकी वॉइस भी चेक करके दिखा देता हूँ कि कैसी है इसकी वॉइस। देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी लंबा है। देख सकते हैं आप इसकी वायर काफ़ी लंबी है। तो देख सकते हैं आप कितनी लंबी वायर है इसकी। ये इस माइक की खासियत है जो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। तो मैं आपको एक बार इसकी वॉइस भी बता देता हूँ कि कैसी है इसकी वॉइस। अभी आपको कैसी आ रही है, तो कनेक्ट करने के बाद आपको इसकी वॉइस कैसी आएगी। तो एक बार मैं कनेक्ट कर लेता हूँ इसको। तो गाइस ये है हमारा माइक। तो सबसे पहले हम इसको यहाँ पे लगा देते हैं। तो अब यहाँ हम स्टिच कर लेते हैं। तो आपको मेरी वॉइस कैसी आ रही है, तो देख सकते हैं आप मेरी पहले वॉइस कैसी आ रही थी और अब कैसी आ रही है, ये आपको सुनाई दे रही होगी अभी। तो आई होप कि आपको काफ़ी ज़्यादा क्लियर सुनाई दे रहा होगा। तो देख सकते हैं आप पहले मेरी वॉइस कैसी थी और अब कैसी है। तो ये इस माइक की क्वालिटी मैक्सिमम यूट्यूबर ने यही लिया हुआ है, बजट में है, आप ले सकते हैं इसको। अगर मैं इसके प्राइस की बात करूँ तो प्राइस है इसका 799 रुपीज़। तो अगर किसी ने परचेज करना है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ और वहाँ पे क्लिक करके इसको परचेज कर सकते हैं। तो गाइज आई होप कि आपको मेरी वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच।